मैं भोला तांडव उठावे से, जद सब्र टूट जावे से, मैं राख घोल के पी जाऊं से, जद जहर उग आवे से। कोई पीर सही न जाती रे न मरम, बच्चे घावां पे या भीड़ अंधियों बैठी से, बस दौड़े झूठे खावां पे। इंसान बना के भेजा था हैवान बन गए लोग यहाँ, भगवान का नाम